उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम बात कर रहे हैं देसी पोल्ट्री फार्मिंग के ऊपर, और उसमें हमारा जो आज टॉपिक है फीड। खुराक क्या होनी चाहिए और उसकी मकदार कितनी होनी चाहिए, कैसे कैसे तब्दील करनी है, ये पूरी डिटेल में हम लोग जो है आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कशन करेंगे। जब आपके फार्म में चूजा आ जाता है तो आप उसके आने से पहले एक बात का ख्याल रखें कि जब आप उसको ब्रॉडरिंग रूम में लेके आए, उससे पहले आपने वहां पे पानी का इंतजाम करना, और पानी के इंतजाम करने के साथ साथ इस बात का ख्याल रखें कि उस पानी में मौसम गर्मा अगर है तो 200 ग्राम ग्लूकोज 5 लीटर पानी में डालना है, और आपने अपने चूजे के हिसाब से इसकी रेशो निकाल लेनी। 5 लीटर पानी लें, उसमें 200 ग्राम ग्लूकोज डालें और वो अपने चूजे के सामने रख दें। और अगर मौसम सरमा है तो फिर आपने क्या करना है कि 750 ग्राम चीनी लेनी है और 5 लीटर पानी में डालनी है। ग्लूकोज की जरूरत नहीं है, वो आप अपने चूजे के सामने रख दें, और ये मुसलसल जो है 8 घंटे तक आपके चूजे के सामने होना चाहिए। जब आप देखें कि आपका चूजा फ्रेश हो गया है, उसने ताकत पकड़ ली है, 8 घंटे बाद उसको फिर आपने खुराक दी। अब खुराक कितनी देनी है? 8 घंटे के बाद आपने पहले दिन फी चूजा 5 ग्राम खुराक देनी। 5 ग्राम फी चूजा खुराक आप कैलकुलेट कर लें कि आपके जितने चूजे हैं 5 ग्राम को उससे आपने जरब देनी है, और टोटल खुराक आपने अपने चूजों को डाल देनी। ये है पहले दिन का काम। पहले दिन आपने चूजे को एक जगह इकट्ठे नहीं होने देना। उसके लिए पहले लास्ट वाली वीडियो में हम लोग बता चुके हैं कि एक छड़ी है, उसके साथ आपने शाबर बांध लेना है, 5-6 फुट की छड़ी ले लें और उसके साथ उसको आगे पीछे करते हैं। जो पहला वीक है आपके चूजे का वो बहुत अहम है। इसमें आपने बिल्कुल एक्टिव रहना है, कोई बेहतियाती नहीं करनी। हम कोशिश करेंगे हर वो प्रॉब्लम जो आपको आ सकती है वो और उसका सलूशन आपको बर वक्त अपनी वीडियो में अपलोड करते हैं। जैसे ही पहला दिन खैरोफियत से आपका गुजरेगा, 24 घंटे के बाद दूसरा दिन शुरू होगा, तो आपने क्या करना है, दूसरे दिन भी 24 घंटे 5 ग्राम फी चूजा खुराक देनी। इसमें अहम तरीन चीज का ख्याल रखें कि जो 5 ग्राम खुराक है वो एकदम से चूजे को आपने नहीं डाल देनी, वक्फे वक्फे से खुराक डालनी है। हम लोगों ने जब चूजे के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था तो हम लोगों ने चूजे को हर 4 घंटे के बाद हम लोग खुराक डालते थे। काम मुश्किल है लेकिन इफेक्टिव बहुत है। इफेक्टिव इस तरह है कि जब चूजा भूख रख के खुराक खाता है तो उसका मैदा सही काम करता है, उसको बीमारी के चांसेस कम होते हैं। पहले हफ्ते में बहुत जरूरी है कि ये सिलसिला किया जाए। अब दूसरे 24 घंटे में जैसे मैंने बताया कि आपने टोटल 24 घंटे में उसको 5 ग्राम खुराक देनी है चूजे को। अगर आप हर 4 घंटे बाद नहीं दे सकते तो इसको 2 या 3 हिस्सों में डिवाइड करें। अब जैसे ही दूसरे दिन के 24 घंटे मुकम्मल होंगे तो तीसरा दिन स्टार्ट हो जाएगा। ये खुराक आपने दिन के टाइम देनी है। दिन के टाइम सुबह से आप शेड्यूल बना लेंगे, हम लोगों ने 7 बजे खुराक डालनी है, 7 बजे के बाद आप देखें कि 2 बजे डालनी है, उसके बाद रात को 7 बजे डालनी है। ये शेड्यूल आपने बना लिया। अगर आपने 2 टाइम डालनी है तो सुबह 7 बजे डाल दें और उसके बाद जो है शाम को जो है 6-7 बजे फिर खुराक डाल दें। लेकिन हम लोगों का तजर्बा है कि अगर आप खुराक को वक्फे वक्फे से देते हैं तो उससे प्रोग्रेस बहुत अच्छी आती है, चूजा एक्टिव रहता है। तीसरे दिन आपने खुराक को 6 ग्राम कर देना है फी चूजा, और 6 ग्राम खुराक को आपकी मर्जी है, आप 2 दिन में 2 मरतबा दें, 4 मरतबा दें या 3 मरतबा दें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब चौथा दिन स्टार्ट हो गया।
चौथे दिन आपका चूजा एक्टिव होना चाहिए। और तरीकाकार वही है, मैंने आपको बता दिया है कि आपने चूजों की जगह इकट्ठे नहीं होने देना। खुराक वक्फे वक्त से देंगे तो ऑटोमेटिकली चूजा जो है एक्टिव होगा। चौथे दिन आपने फ्लशिंग करवानी है। फ्लशिंग करवाने का तरीका ये है कि आपने 750 ग्राम चीनी लेनी है और 50 लीटर पानी में डाल देनी है, और वो आपने मुसलसल 8 घंटे तक जो है चूजे के सामने रखनी है। और इसके अलावा एक तरीका यह है कि अगर आपके पास पुराना गुड़ मिल जाए आपको 2 किलो फी बोरी, वो आपने डाल देना। ये भी बेहतरीन देसी तरीका है फ्लैशिंग। फ्लैशिंग का मतलब यह है कि चूजे का पेट साफ होना चाहिए। 5वें दिन आपने खुराक बढ़ानी है और 7 ग्राम कर देनी है फी चूजा, और देने का तरीकाकार वही है कि दिन में 2 मरतबा, 3 मरतबा या 4 मरतबा, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। छठे दिन खुराक आपने 8 ग्राम कर देनी है, और खुराक देने का वही तरीका है। अब 7वें दिन भी खुराक 8 ग्राम, तरीकाकार आपने डिसाइड करना है। हम लोग रिकमेंड कर रहे हैं कि आप उसको 4 हिस्सों में डिवाइड करें। नॉर्मली लोग जो है उसको 2 हिस्सों में देते हैं, सुबह शाम। अब खुराक क्या देनी है? खुराक आपने देनी है, मकई का दलिया ले लें, अगर सर्दियां हैं तो उसके अंदर बाजरे का दलिया मिक्स कर सकते हैं। एक तो ये है। दूसरा, फीड कंपनियां जो है फीड दे रही हैं मार्केट में स्टार्टर के नाम से, यह 1 नंबर फीड, वो आप ले सकते हैं। वो आप अपने चूजे को दे सकते हैं बनी बनाई, या आप खुद भी बना सकते हैं। ये आपने फैसला करना है जिस तरह आपको आसानी। फीड खुद बनाने का तरीका जो है हम लोग आने वाली एक वीडियो में मुकम्मल उसका प्रोसीजर जो है आपको अपलोड कर देंगे, जिसमें आप जो मार्केट में फीड कंपनियां फीड बना के दे रही हैं उससे बहुत सस्ती खुराक खुद भी तैयार कर सकते हैं, और उसको बनाने का तरीका भी बहुत आसान है। उसके सारे जो उसमें चीजें डलनी है, इंग्रेडिएंट्स, आपको अलग से हम लोग मेंशन कर देंगे। अब आते हैं हम लोग दूसरे हफ्ते पे। पहला हफ्ता आपको खैरोफियत से गुजर गया। पहले हफ्ते में अगर आप चूजे को अच्छे तरीके से मैनेज कर लेते हैं और खैरोफियत से आपका पहला हफ्ता गुजर जाता है, तो आपने एक बहुत बड़ा फेज जो है मुकम्मल कर लिया।